नई दिल्ली हावड़ा रेलवे मार्ग पर मालगाड़ी अन्ना मवेशी से टकराई। मालगाड़ी का एक डिब्बा पटरी से उतरा। नई दिल्ली हावड़ा रेल मार्ग बाधित। कानपुर से प्रयागराज की तरफ जा रही थी मालगाड़ी। आरपीएफ व जीआरपी टीम मौके पर। जिले के मलवा स्टेशन के पास का मामला। यूपी के फतेहपुर जिले के मलवा रेलवे स्टेशन के पास एक मालगाड़ी सांड से टकराने के बाद पटरी से उतर गई, जिसके बाद रेलवे महकमे में हड़कंप मच गया। वहीं मौके पर पहुंचे आरपीएफ व रेलवे के अधिकारियों ने मालगाड़ी को रेलवे ट्रैक पर चढ़ने के काम शुरू किया। दिल्ली हावड़ा रूट पर सुबह कानपुर से प्रयागराज जा रही मालगाड़ी 9:30 पर सांड से टकराने के बाद पटरी से उतर गई। वहीं आरपीएफ इंस्पेक्टर परवीर सिंह ने बताया कि सांड के टकराने से मालगाड़ी का दोपहिया पटरी से उतर गया, जिसको सही कर रवाना किया जा रहा है। वहीं रेलवे के अधिकारी ने बताया कि 9:30 पर मालगाड़ी पटरी से उठ रही थी, जिसको रेलवे ट्रैक पर लाकर रवाना किया जा रहा है, लेकिन डाउन लाइन 2 बजे तक सही होगा। अभी आप लाइन से ट्रेन को निकाला जा रहा है। आखिर क्या चल रहा है राजनीति की गलियारों में? की सरहदों पर खून बहाता हमारा किसान, गांव के खेतों में पसीना बहाता हुआ हमारा किसान। भारतीय संस्कृति की विरासत हमारे देश की शान। अब आ रहा है आरजेसी न्यूज नेटवर्क अपने नए अंदाज में बेखौफ इरादे मजबूत कदमों के साथ।